क्या ही मज़ा आता है ना उंगलियां, गर्दन या फिर कमर चटकाने में। पर क्या आपने कभी सोचा है कि उंगलियां चटकाने से आवाज़ क्यों निकलती है? तो आज जानेंगे व्हाई नकल क्रैकिंग मेक्स साउंड। अकॉर्डिंग टू साइंटिस्ट, उंगलियों या हड्डियों के जोड़ों में एक खास तरह का लिक्विड होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। इस फ्लूइड का काम हड्डियों को खुरदरा और फ्रिक्शन होने से बचाना होता है। तो इस फ्लूइड में मौजूद गैस हड्डियों के बीच में बबल्स बनाता है और जब हम अपनी उंगलियों को खींचते हैं तो वो बबल्स फट जाते हैं और इसी वजह से उंगलियां या गर्दन चटकाने पर आवाज़ आती है। और एक बार बबल्स फट जाने पर दूसरे बबल्स बनने में 15 से 20 मिनट लग जाते हैं। इसीलिए आप बार बार उंगलियां चटकाने पर आवाज़ नहीं आती। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें द इंक्विजिटिव माइंड चैनल को।